वेलकम टू माय चैनल आर के राज कश्यप। आज मैं बिहार जा रहा हूँ दिल्ली से। हमारी जर्नी है विक्रमशिला एक्सप्रेस में। तो हमें पहले बिहार जाना पड़ेगा विक्रमशिला पकड़ने के लिए। आप देख सकते हैं पीछे मेरे पैकिंग हो गई है। तो हम चलते हैं स्टेशन। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। हम आनंद विहार टर्मिनल पहुँच गए हैं। प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर हमारी ट्रेन आएगी विक्रमशिला एक्सप्रेस। हमारा बोगी नंबर है S9। अभी ट्रेन आई नहीं है, देखते हैं कब आएगी। जब आएगी तब आपको दिखा। तो हमारी ट्रेन आ रही है, अभी आपको दिखा। फटा हुआ आवाज में मार रहा है, फटे हुए आवाज रात रही है, अब हम अंदर चल। हम अपनी ट्रेन में आ गए हैं और जब ट्रेन चलेगी तो दिखाएंगे। से दूर रखना भाई।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर। ट्रेन बंद से खुल गई है।